माय फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त प्रदीप फिर से लेकर आ गया हूं दोस्तों, फिर से कुछ न्यू प्रोडक्ट्स, न्यू गैजेट्स। तो जो हमारा आज का न्यू प्रोडक्ट्स है वो है ये रॉकवेल कार। इसकी हम पूरी अनबॉक्सिंग और रिव्यू करके दिखाएंगे दोस्तों। बहुत ही बच्चों को पसंद आती है ये कार, ये कैसे चलती है और इसकी क्या विशेषताएँ हैं और इसमें क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं। तो हम इसका आपको पूरा रिव्यू और अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे दोस्तों। तो हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा। और एक बात दोस्तों, हमारा अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और पहली बार आप अगर हमारे चैनल पर आए हैं तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो हमारी देखें ये रॉकवेल और मॉन्स्टर कार की अनबॉक्सिंग। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस कार की क्या क्या विशेषताएं हैं। ये रॉक लीडर मॉडल की कार है और ये हैप्पी किड्स कंपनी द्वारा बनाई गई है। और इसमें जो हमें बैटरी मिलती है वो 3.6 वोल्ट की कार है। और जो इसका रिमोट मिलता है ये रेडियो फ्रिक्वेंसी पे काम करता है। और ये 4 व्हील ड्राइव नहीं, ये 2 व्हील ड्राइव है। ये 2 चक्के इसके काम करते हैं। और ये रिवर्स फॉरवर्ड बैक अप डाउन सब जगह चलाई जा सकती है। और जो इसकी बॉडी है मेटल बॉडी की कार है और ये इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और जो इसका साइज़ है 1.18 स्केल की साइज़ है इस कार का। और ये आरसी कार है, इसमें चारों 100 के जॉलर लगे हुए हैं और इसमें एक एक्स्ट्रा व्हील मिलता है ऊपर की तरफ। और देखने में बहुत ही अच्छी लुक है इसका दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसकी करते हैं हम फटाफट अनबॉक्सिंग और बताते हैं इसके साथ हमें क्या क्या मिलता है। तो करते हैं बॉक्स को ओपन करने के लिए हमें एक सीजर की ज़रूरत पड़ेगी। और हम करते हैं बॉक्स को ओपन और देखते हैं हमें इसमें क्या क्या मिलता है। तो ये बैटरी 3.6 वोल्ट की है, 1000 mAh की बैटरी है। ये है USB चार्जर बैटरी को चार्ज करने के लिए। और हम बैटरी को आसानी से पिन के माध्यम से इसको कनेक्ट कर USB से हम इसको चार्ज कर सकते हैं। ये लगभग 1 से 2 घंटे लेती है बैटरी चार्ज करने में। और इसके बाद हमें करते हैं कार को ओपन। ये चारों स्क्रू के द्वारा कसी हुई है। इसको करते हैं स्क्रू को ओपन। और इसके लिए हमें लगेगा छोटा सा पेचकस स्क्रू खोलने के लिए। और ये हमारी कार निकल गई बाहर बॉक्स से। और हम देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लुक है इस कार का। छोटी सी कार, चारों टायरों में सस्पेंशन, स्प्रिंग और चारों ऑन ऑफ की बटन है। ये यहाँ से अपन खोल कर इसके अंदर बैटरी लगा सकते हैं। और जो टायर दिए गए हैं रबड़ के टायर दिए गए हैं। ग्रिपिंग अच्छी है इन टायरों की। लेफ्ट राइट रिवर्स फॉरवर्ड सभी जगह काम करती है ये कार। और खोलते हैं इसका अपन रिमोट। ये रेडियो फ्रिक्वेंसी पर काम करता है। ये नॉर्मल अपना रिमोट है। इसमें 2 डबल ए बैटरी लगती है, रिवर्स फॉरवर्ड आगे पीछे। चलिए ओपन करते हैं इसका ढक्कन और लगाते हैं इसमें सेल। करते हैं इसके बॉक्स पैक। ये ऑन ऑफ रिवर्स फॉरवर्ड करने पर लाइट जलती है। और ये लेफ्ट राइट इसका रिमोट का लुक बहुत ही प्यारा है। ये इसका एंटीना है। और इसको रखते हैं साइड पर। और चलिए करते हैं कार में बैटरी कनेक्ट। तो इसको कनेक्ट करने के लिए हमें इसको खोलना पड़ेगा स्क्रू ड्राइवर से। इसका स्क्रू इसका करते हैं इसके पोर्ट में लगाएंगे अपन बैटरी।
बैटरी सेट करने के बाद बैटरी को आराम से करते हैं धीरे से सेट, जिससे कि ढक्कन हमारा इसका बंद हो जाए। तो करते हैं इसको ढक्कन को पैक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको करते हैं, कसते हैं इसमें। और ये हमारी कार हो गई रेडी। अब करते हैं इसको ऑन और देखते हैं इसको चला के कैसे चलती है, क्या है इसकी स्पीड। रिवर्स फॉरवर्ड इसकी स्पीड नॉर्मल ठीक है। लेफ्ट राइट करके भी देखते हैं। लेफ्ट राइट गोल वाली बटन से होता है रिमोट के, और जैसे रिमोट की बटन हम ऑफ करते हैं तो इसमें रेड कलर की बत्ती जलती है। रिवर्स फॉरवर्ड लेफ्ट राइट। चलिए दोस्तों, अब करते हैं इसका कुछ डेमो, चला कर देखते हैं कैसे चलती है कार, और आपको दिखाते हैं क्या क्या स्टैंड कर सकती है और कैसी इसकी क्वालिटी है, इसका आपको रिव्यू करके दिखाते हैं। दोस्तों, अगर आप इस कार को खरीदना चाहते हैं तो अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से आप लगभग 700 से लेकर 1000 रुपये के बीच में खरीद सकते हैं। ये 2 व्हील ड्राइव है दोस्तों, लेने से पहले है ज़रूर एक बार चेक कर लें कि 2 व्हील ड्राइव ले रहे हैं। 4 व्हील ड्राइव ज़्यादा बेटर होती है, और इसमें हम तो पैसे वेस्ट कर ही चुके हैं, और आप लेने से पहले ज़रूर इसको देख लें। चलिए दोस्तों, आप इसकी हम कुछ टेस्टिंग करके देखते हैं चला के कैसे चलती है ये कार, और इसकी आपको एक लुक दिखाते हैं। तो देखिए लुक, Jack it up.